इस दुनिया की सबसे ताकतवर चीज है लोहा, जो सबको काट डालता है। और लोहे से भी ताकतवर चीज है आग, जो लोहे को भी पिघला देती है। और आग से भी ताकतवर चीज है पानी, जो आग को भी बुझा देता है। और पानी से भी ताकतवर चीज है इंसान, जो उसे पी जाता है। और इंसान से भी ताकतवर चीज है मौत, जो इंसान को भी खा जाती है। और मौत से भी ताकतवर चीज है दुआ, जो मौत को भी टाल देती है। इसलिए कमाना है तो दुआओं को कमाओ दोस्त, पैसा तो हर कोई कमाता है।